आज की रेसिपी मेरे हस्बैंड की फेवरेट है मटर और पनीर। ये अलग तरह का रेसिपी आप ट्राई कीजिएगा। मैंने मटर लिया है, रात में भिगो लिया है, फिर मैंने इसको धो के प्रेशर कुकर में 5 से 6 सीटी लगा दी हल्दी नमक डाल के। उसके बाद मैंने प्याज, मिर्चा, टमाटर, अदरक, लहसुन काट लिया, पनीर को भी काट लिया। फिर मैंने कढ़ाई चढ़ा के सरसों तेल डाला, उसमें पनीर को फ्राई कर लिए हैं। फिर मैंने बचे हुए तेल में 2 से 3 तेजपत्ते, 1 छोटा चम्मच जीरा, काली मिर्च, अदरक, 2 दालचीनी और इलायची डाल दिया है। फिर मैंने लहसुन डाला है, अदरक डाला है, हरा मिर्चा, प्याज, फिर मैंने लाल मिर्चा डाला, भूल गई थी साइड करके डाल दिए है। टमाटर डाले, सॉफ्ट होने के बाद मैंने काली मिर्च और लाल मिर्च डाल दिए, हल्दी नमक भी डाल दिए। फिर मैश किया हुआ मटर डाल देंगे, फिर पनीर भी डाल देंगे और फिर पानी डाल देंगे, 1 चम्मच मीट मसाला, फिर बॉयल आने के बाद गरम मसाला और धनिया पत्ता डाल दिए। बन गई मेरी रेसिपी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।